हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आप लोग को हीरो सुपर स्प्लेंडर के टिक टिक आवाज़ के बारे में बताने वाला हूँ। ये देखिए, मैं आपको सुना देता हूँ। यहाँ पे आप सुन सकते हैं ये टिक टिक की आवाज़ एग्जॉस्ट पाइप और इंजन के आसपास कहीं से आ रही है। हाँ, तो ये कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। ये मुझे लगता है हीरो होंडा के ज़्यादातर बाइकों में ये टिक टिक आवाज़ आती है। दरअसल ये जब आप मोटरसाइकिल चलाते हैं तो इसके पार्ट्स गर्म हो जाते हैं, और जब वो कूल डाउन होते हैं तो इस वजह से कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ये आवाज़ आती है। कुछ पार्ट्स जल्दी ठंडे हो जाते हैं, किसी को टाइम लगता है, इस वजह से ये टिक टिक की आवाज़ आती रहती है, एक दूसरे से टकरा कर निकालते हैं। तो ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो में मैं आपको इसके प्रोज और कॉन्स के बारे में बताऊंगा। मैंने 300 किलोमीटर चला लिया थोड़ा, और उसके बाद मैं आपको इसके प्रोज और कॉन्स के बारे में बताऊंगा। थैंक यू दोस्तों, डू लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल।